क्या आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपका सामान तो काफी ज्यादा है पर फ्रिज में इतनी जगह नहीं होती कि आप अपने सारे वेजिटेबल्स और फ्रूट्स वगैरह को फ्रिज में स्टोर कर सके। पर डोंट वरी गाइस, आज हम आपको दिखाने वाले हैं एक शानदार प्रोडक्ट जो आपके फ्रिज में भी स्पेस बनाएगा, साथ ही आपको फ्रिज का कोई भी सामान निकालने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। पर अगर आप भी ऐसे ही और शानदार प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम आपको हमेशा ऐसे ही और यूजफुल प्रोडक्ट दिखाते रहें। तो दोस्तों, पेश है फ्रिज स्टोरेज बॉक्सेस जो फ्रिज को ऑर्गेनाइज रखता है। साथ ही इन प्लास्टिक स्टोरेज कंटेनर्स में आप फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फिश और मीट को भी रख सकते हैं। आपको ये 6 पीस में मिलेगा। इसके अलावा 1500 ml इन स्टोरेज बॉक्सेस की कैपेसिटी है। ये ट्रांसपेरेंट फ्रिज स्टोरेज बॉक्सेस पॉलीप्रोपाइलिन मटेरियल से बना हुआ है। वेल, अगर आपको ये प्रोडक्ट बाय करना है तो लिंक कमेंट में पिन है, अभी खरीदें।